अबे कल्लू हलवाई का फोन आ गया। Oh no! हाँ बेटे बोलो बोलो। और क्या हाल है? हाँ मैं तो यहाँ पे ये बुलेट ट्रेन में चल रहा हूँ। और क्या? अबे भोसड़ी ऐसा बोल रहा साले जैसे मैं चांद पे जाने वाला हूँ। अबे ये जिंदगी तबाह हो गई है साले, नरक हो गया है इस। क्या बोल रहा है कल्लू? क्या? अबे इन सब बातों पे मुझे विश्वास नहीं है बाबा दादा। तेरे को क्या लगता है तेरा किस्मत बदल दिया? अबे फ्यूचर कैसे देख लेता है कोई? ये सब हमको बात पे विश्वास। अगर तेरे बात में सच्चाई है तो तू मेरे को उनसे मिलवा। अभी मेरा हाथों में क्या फ्यूचर है मेरे को तो समझ में नहीं आता साले। जिधर पैर डालता हूँ गड्ढे में जाके गिरता हूँ मैं। Oh no! ठीक है ठीक, चल मिल। सुअर कैसा हाल तू बना लिया है, पहले जैसा नहीं लग रहा है। अरे मैं बहुत परेशान हूँ यार। मैं जिस चीज़ में गेम खेल रहा हूँ साले घर पे लात मार के मेरे को वहाँ से निकाल देते हैं। मेरा किस्मत खराब हो चुका है। अबे कोई लंड मतलब उसका चेला कोई फ़ोन किया था और बोल रहा था कि ऐसा ऐसा होगा तुम्हारा साथ, तुम्हारा फ्यूचर देख लेगा तो फ्यूचर में वैसा डिसीजन दे सकता है। अबे तुझे कौन है चूतिया बाबा का चक्कर पड़ा दिया? तू तो पहले से बेवकूफ था। साला नहाया कि नहीं नहाया पहले बता तो। तुझे किस अब अंधविश्वास पर शक हो रहा है? अरे यार चुप कर। माँ को अरे प्रिंस मेरा बात सुन। तू और मैं ये बात जानता हूँ कि मैं वो लंड बाबा के पास जा रहा हूँ, ठीक है? अभी किसी को पता नहीं चला, जैसे चुन्नू मुन्नू टुन्नू वो कल्लू हलवाई कालंडा और नेता ये सबको पता चलेगा बहुत बेइज्जती करूँगा। तो तू ऐसा काम क्यों करता जो बेइज्जती करवाने वाला? कौन है बाबा? चल दिखा तो कैसा बाबा है तुझे। किस गांडू ने अब साले अगर इस बात में सच्चाई हुई तो सबसे पहले बाबा से मैं अपना दिखाऊंगा। मेरी मीना मुझे क्यों छोड़कर चली गई? मुझे यकीन है ना बाबा सब कुछ ठीक कर लेगा। अरे एकदम मुझे हमको भरोसा लग रहा है जैसे उसकी बातें थी एकदम हमको उसके फेरा में पड़े। क्या पता? जैसे किस्मत के साथ इसकी बदल जाती है। सोच मत दे उस भिखारी को, क्या पता तुझे तेरी किस्मत चमक जाए। अबे तू भी तो भिखारी था, भूलो मत। अगर आज तू उसे दान देता है क्या पता तेरे बाबा से पहले तेरा आज ही विकास हो जाए। सोच मत, दे देना 10 रुपये। पैसे नहीं है, फोन पे है, फोन पे लेगा बाबा। अरे मालिक इधर आइए मालिक इधर आइए जल्दी। अभी बुला रही है। चल जल्द चलते, क्या पता किस्मत बदल ही जाए। किस्मत बदले या ना बदले लंड मेरा पैसा चला जाएगा। अरे हम आपको तो पैसा देना चाहते हैं लेकिन मेरे पास पैसे ही नहीं है, छुट्टा ही नहीं है। फोन पे चलाते हो? क्या बोल रहा? फोन पे? फोन पे करो, गूगल पे करो, कुछ तो करो। अबे लंड तो करो कम से कम। अबे कुछ तो कर। अबे ये क्या बोल रहा? फोन पे, गूगल पे, कैश पे, भीम पे? अबे इतने तो हमारे पास भी नहीं, इसे क्या भेजे? किस्मत देख रहा बेटे की। अबे तूने किस्मत बदल दी इसकी। अबे मेरी किस्मत देखो, तू इसकी किस्मत का क्या? इतनी तो साले बीटेक इंजीनियरिंग मैकेनिकल करके यहाँ फंसा हुआ। इससे तो अच्छा, इस हम लोगों से तो अच्छा जिंदगी इसकी है। क्या कर रही है? साइड पार्ट टाइम बिजनेस करता है। कुछ बात करते हैं इससे। क्या सोच रहे हो बेटे? तो दे दो, कुछ तो दे दो बाबा, कुछ तो दे दो। दे क्या कर रहा है? फोन पे कर दे। 10 रुपये है पेटीएम में, वो 8 रुपये बचा लेता हूँ, 2 रुपये दे देता हूँ। साले भोसड़ी के उस भिखारी ज्यादा तो भिखारी तू है। अबे जेब में 10 रुपया रखा है। इज्जत का सवाल है। इज्जत क्या? उसका कटोरे में 100 रुपया है। अबे पार्ट टाइम जॉब कर बाबा मैं फोन पे कर देता हूँ। फोन पे कर दो बाबा। अबे फोन तो मैं निकाला ही नहीं, इसने स्कैन कहाँ किया भाई? अबे ये क्या कर दिया बे? अबे ये क्या बटन नेक्स्ट टाइम? अबे साला उसने तो पैसा भी नहीं अपने को बाहर लूट लिया। अबे साला उसने तो पैसा भी नहीं अपने को बाहर लूट लिया। Uçuyor yıldızlara müptezel bayan. Harmanım baba nerede çarşafı? Size sigara filan. Uçuyor yıldızlara müptezel bayan. Harmanım baba nerede çarşafı? अरे कैसे मैंने उस भिखारी का हमने पत्ता काट दिए। अबे वो समझ रहा था कि हम लोग से साला ऐसे ऐसे करके ले लेगा। हम लोग पुराना खिलाड़ी थे। हम लोग ऐसे। अबे पेटीएम वो सब जाके। अबे तूने क्या स्कैन किया? उसका पेट का स्कैन मार दिया। अबे पेटीएम थोड़ी भेजा, वो तो मैं तुमसे किया। अबे प्रिंस
यार जो किया वो सो अलग भूल जाते हैं। अभी हम लोग का जो किस्मत फ्यूचर देखना है, फ्यूचर जा कहाँ रहा है। ब्राइट होगा तो कोई मॉडिफाई नहीं करेंगे, अगर ब्राइट नहीं हुआ मॉडिफाई किस्मत को चेंज कर देंगे हम तो लोग। देख के आते बाबा क्या है। ओम तारा मकसद इतने दिन बाद रिया का फोन आया था। अबे तू साले वापस क्यों आ गया? आज तो रिया का फोन आया था, पूरा मूड में थी तूने तो अबे पूरा। वो बाबा है, तू इस आदमी के पास कैसे भेज सकता है हमको? अबे मैंने थोड़ी भैया, तुझे किस गांडू ने बोला था जाने के लिए? अबे हुआ क्या बता तो इसीलिए मुझे। तो मैं तुझे साथ लेके जा रहा था। अभी उसका शक्ल देखने से साले सुअर टाइप का बाबा लोग शकल से क्या उनके चमत्कारी बाबा होंगे। चल देखते क्या है। साले कौन सी बाबा जो मेरे दोस्त को जरा मुझे दिखा। अबे साले इतने डरावनी थी वो, बाप रे बाप, मेरे तो गाल फट गए। भाई चलो मत चलो यहाँ पे। हम क्या लंडे बोल रहे थे? साले सिविल इंजीनियर, अबे सिविल नहीं मैकेनिकल हूँ। अबे जो भी डिपार्टमेंट से साले हरामी, हम लोग डिपार्टमेंट वाले ही साले भड़ुआ दिखते हैं। क्या सच बता रहा हूँ, लेकिन इतनी तो मीना भी नहीं खूबसूरत अभी लगती दोनों थी। साथ चलेंगे, मामला का पता लगाएंगे। तू जा। चमत्कारी बाबा क्या की चीज थी आपने? बेटा चमत्कारी बाबा इधर इधर आ। क्या बोला तू? कौन सा चमत्कारी बाबा? अरे क्या बोलूं चमत्कारी बाबा, उसने मेरी दोनों किडनी में 3 लगा दिए। अबे भोसड़ी के किडनी नहीं तेरा किडनी। बाबा के बारे में अरे उस पंडित का नाम लिया, अघोरी पंडित नहीं कहना, वो चमत्कारी बाबा। सुअर जैसा शकल है, फिर भी तुम लोग कैसे अंधविश्वासी आदमी। अरे क्या बदला तेरा? क्या बदला? ऐसा क्या तेरे साथ हो गया कि तू पूरा उसका बाबा का गड़पोछा बन गया? अरे तुम्हें पता नहीं बेटे, बाबा मेरी रीना भाग गई थी, आज देखो 3 बार आती दिन में। ऐसी चमत्कारी बाबा चीज है वो। तुम भी जाओ, तुम्हारी सरला भी टंकन आ जाएगी। बाबा चमत्कारी। अबे कुछ और तो बता के जा। प्रिंस को इस पर जाके बोलूंगा। एक तो लड़की गई थी यहाँ से, उसकी मीना वापस आ गई। अभी जाके बोलता हूँ। अबे प्रिंस खबरदार हो बाबा के बारे में बात किया तो मैं नहीं जाऊंगा अरे साले एक तो भूतिया के औरत पास। सुन ना बे साले। एक तो औरत अभी आई, बाबा के बारे में बहुत कुछ बोलती है कि शकल उसका भले सूअर जैसा है, भैंस जैसा है, लेकिन मतलब काम अच्छा करता है। और तो बाबा की जाके पकड़ लूंगा। क्या पकड़ लेगा? मतलब ले लूंगा, क्या पकड़ मतलब लेगा? मेरा मतलब पैर पकड़ लूंगा। मुझे भी 12 इंच का घोड़ा चाहिए। बाबा हाँ बच्चा, सुना है कि आप फ्यूचर देख लेते हैं हाथ देख के। हाँ, तुम्हारा फ्यूचर देखे क्या है? क्या बोले? अरे मतलब ब्राइट है एकदम, उज्जवल है। ब्राइट के पहले क्या बोले? ब्राइट के पहले छोड़ो, ब्राइट है तुम्हारा। Why are you running? अबे तू फिर से अभी गजब का बाबा है, इसको तो अपने लपेटा में लेना होगा, नहीं तो साला हम ही मराएंगे खाली। भोसड़ी के मुंह से बोल क्या हो गया? अरे गजब की बाबा है यार। क्या हुआ? अभी मैं तो उसी के लिए दौड़ के जा रहा था। मेरा फ्यूचर ब्राइट है। मेरे पास बोला कि 1 घंटे में मेरे पास कार होगा, BMW होगा, दुबई जाऊंगा, फ्लाइट में उड़ूंगा, ऐसे से बोला। हाँ साले का फ्यूचर इतना ब्राइट, तब तो मैं। तू भी जा मिल। बाबा आपने उस भिखारी की किस्मत चमका दिया। मेरा भी कुछ बताइए बाबा, मेरे हाथ की लकीरें क्या देख के बोल रही है? तुम्हारा बहुत लंबा है, अरे बाबा, बहुत मोटा है बाबा, और बताइए बाबा। और बहुत है बाबा ये मोटा मतलब? मोटा मतलब तुम्हारी मोटी कमाई होगी। सही बाबा। हाँ। अच्छा लंबा आपने बोला। अरे लगता है बाबा तो बहुत चमत्कारी है। इनसे मीना के बारे में पूछता हूँ। बाबा Oh no! तो मैं तुम्हारी मीना से मिलाता हूँ। बाबा आप तो बहुत अच्छे निकले। अरे भोले बाबा टीचर मार ले लो। तुम्हारी Sizin sigara filan uçuyor yıldızlara müptezel bayan. Harmanım baba nerede çarşafı?
जाओ, मेरा दक्षिणा देते जाओ। हेलो दोस्तों, तो आप लोग का धन्यवाद हमारा वीडियो सपोर्ट करने के लिए। लाइक एंड सब्सक्राइब करें। और ये बाबा का रोल थोड़ा सा हो गया, बहुत और ये- डिफिकल्ट था बाबा का रोल। थोड़ा वैसे हम हम लोग का दोनों का भी support कीजिए, कैरेक्टर हम लोग को बहुत थोड़ा सा खतरनाक था। खतरनाक ये वाला वीडियो हमारे थोड़े भाई साहब, कैमरामैन कैमरा सपोर्ट कीजिए एडिटर, पूरा एकदम। ये वीडियो को थोड़ा लाइक और शेयर जरूर करिएगा, लाइक सब्सक्राइब। एंड शेयर जरूर कीजिएगा। सारे हरामी जय नहीं। बाबा। बस बस बस, सच्चाई निकली।